आजकल की मोबाइल कंपनीज ना हद से ज्यादा ही चालाक हो गई हैं। अब आप लोग पूछेंगे क्यों? क्योंकि भाई अगर आप 30 से 40 हजार तक का फोन मार्केट में लेने जाएंगे तो किसी फोन का कैमरा अच्छा होगा तो किसी का प्रोसेसर अच्छा नहीं होगा। अगर किसी फोन का प्रोसेसर अच्छा होगा तो उसका कैमरा अच्छा नहीं होगा। और ये भगवान क्या जुल्म है। इतने पैसे खर्च करने के बाद भी अगर अच्छा फोन ना मिले तो दिल से बुरा लगता है भाई। लेकिन एक ऐसा फोन जो 40 हजार के नीचे इतना तगड़ा है वो है Vivo V27 Pro। इसमें MediaTek Dimensity 8200 का प्रोसेसर है जो काफी बढ़िया है। और कैमरा तो भाई पूछो ही मत, 50 मेगापिक्सल का बैक कैमरा है और 50 मेगापिक्सल का ही फ्रंट कैमरा है जो काफी तगड़ी फोटोज